नमस्कार दोस्तों, वेलकम बैक टू अम्ब्रेला स्टडी यूट्यूब चैनल। दोस्तों आज है 11 अक्टूबर और 11 अक्टूबर की करंट अफेयर में जितने भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन बनेंगे इस वीडियो में हम देखेंगे। और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे कि वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। आज की वीडियो का पहला क्वेश्चन है, हाल ही में विश्व मानसिक स्वास्थ्य दिवस कब मनाया गया? तो हाल ही में विश्व मानसिक स्वास्थ्य दिवस 10 अक्टूबर, यानी कि इस क्वेश्चन का ऑप्शन सी सही होगा। 10 अक्टूबर को मनाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में देश का पहला गार्बेज कैफ़े कहाँ शुरू हुआ है? तो हाल ही में देश का पहला गार्बेज कैफ़े छत्तीसगढ़, यानी कि इस क्वेश्चन का ऑप्शन बी सही होगा। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में मछुआरों को खतरे से आगाह करने के लिए कौन सा सिस्टम लॉन्च हुआ है? तो हाल ही में मछुआरों को खतरे से आगाह करने के लिए जेमिनी GEMINI, यानी कि ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा, सिस्टम को लॉन्च किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस राज्य सरकार ने फरिश्ते दिल की योजना शुरू की है? तो हाल ही में दिल्ली की राज्य सरकार ने फरिश्ते योजना शुरू की है, तो इसका ऑप्शन ए सही होगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में अनमूला गीतेश को किस देश में भारत का अगला उच्चायुक्त नियुक्त किया गया है? तो हाल ही में अनमूला गीतेश को ऑस्ट्रेलिया में भारत का अगला उच्चायुक्त नियुक्त किया गया है, तो इसका ऑप्शन बी सही होगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में इसरो ने प्रधानमंत्री लर्निंग इनोवेशन प्रोग्राम ध्रुव की शुरुआत कहाँ से की है? तो हाल ही में प्रधानमंत्री लर्निंग इनोवेशन ध्रुव की शुरुआत इसरो ने बंगलुरु से की है, यानी कि इसका ऑप्शन बी सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में 20 वर्षों से अधिक तक अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में रहने वाली पहली महिला कौन बनी है, या पहली महिला क्रिकेटर कौन बनी है? तो हाल ही में 20 वर्षों से अधिक तक अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में रहने वाली पहली महिला मिताली राज बन गई हैं, इसका ऑप्शन ए सही होगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में गंगा आमंत्रण अभियान की शुरुआत किसने की है? तो हाल ही में गंगा आमंत्रण अभियान की शुरुआत गजेंद्र सिंह शेखावत, यानी कि ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में मुस्लिम मैन ऑफ द ईयर 2020 किसे घोषित किया गया है? तो हाल ही में मुस्लिम मैन ऑफ द ईयर 2020 इमरान खान, जो कि पाकिस्तान के प्रधानमंत्री PM हैं, उनको मुस्लिम मैन ऑफ द ईयर 2020 घोषित किया गया है, तो इसका ऑप्शन ए सही होगा। अब देखते हैं इस वीडियो का अंतिम क्वेश्चन, हाल ही में किसे द ऑर्डर ऑफ करेज से सम्मानित किया गया है? तो हाल ही में द ऑर्डर ऑफ करेज से निक हैग, यानी कि ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा, को सम्मानित किया गया है। तो ये रहे आज के करंट अफेयर के कुछ इम्पोर्टेंट क्वेश्चन। अब देखते हैं कल का सवाल, तो हाल ही में वायुसेना दिवस कब मनाया गया? तो हाल ही में वायुसेना दिवस 8 अक्टूबर को मनाया गया है, इसका ऑप्शन बी सही होगा। ठीक, अब देखते हैं आज का सवाल, तो हाल ही में किस यूनिवर्सिटी ने आशा भोसले को मानद डॉक्टरेट की उपाधि से सम्मानित किया है? तो आपके सामने 4 ऑप्शन दिए गए हैं, और अगर आपको राइट आंसर आता है तो कमेंट बॉक्स में जाइए और कमेंट कीजिए। और कमेंट, अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक करना, और लाइक करने के बाद किसी भी स्टडी ग्रुप जैसे कि फेसबुक और व्हाट्सएप पर शेयर ज़रूर करना, और शेयर करने के बाद चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलना। थैंक यू फॉर वॉचिंग।